सो हे गाइस व्हाट्सअप, मैं हूँ अनटाइटल क्यूबर। तो आज हम लोग सीखेंगे इंडियन फ्लैग पैटर्न ऑन रूबिक्स क्यूब। तो पूरी वीडियो देखना। मैंने लास्ट में एशियन कंट्रीज़ के भी एग्जांपल दिए हैं, तो फुल वीडियो देखना ये ट्यूटोरियल। तो चलते हैं हम ट्यूटोरियल में। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें वाइट फेस को अपने फ्रंट में रखना है और ऑरेंज ऊपर। तो फिर स्टार्ट करते हैं। एल्गोरिदम है, डिस्प्ले हो रही रहेगी ऊपर। D F U R2 प्राइम U प्राइम R F प्राइम C। अभी हमें अशोक चक्र बनाना है, तो अभी हम C करेंगे। M प्राइम C प्राइम और M। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमारा पैटर्न कंप्लीट हो चुका है। फ्लैग पैटर्न, इंडियन फ्लैग पैटर्न। तो जैसे ग्रीन, ऊपर ऑरेंज, वाइट और बीच में अशोक चक्र। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। शेयर दिस वीडियो, लाइक दिस वीडियो एंड सब्सक्राइब टू द चैनल।